बनना है बेस्ट, ये सब झेलना पड़ेगा, कदम रख दिया गेम में अब खेलना पड़ेगा, सब छोड़ देंगे होप कहेंगे नहीं है कुछ स्कोप, तुझे अपना भी घर शायद जेल सा लगेगा, लेकिन चुप रहना बिल्कुल अगर प्रूफ करना गलत, जबान कम चलाना अगर दिखना है अलग, तू बेहतर है सबसे तुझसे ऊपर नहीं कोई, माइंडसेट बस इतना सा ला देता फर्क, माइंड को करना है ट्रेन इस कदर के आ ही ना पाए कभी थॉट कोई वैक, रुकूंगा नहीं कभी झुकूंगा नहीं, भले हिट ना हो आने वाला एक भी ट्रैक।